अभी तो इनिशियल स्टेज पे ही है। जैसे खबर मिला इसका फिर से ये ड्रम्स वगैरह चेक करना शुरू किया, तो अभी तो काफी ड्रम निकला भी है और निकाल भी रहे हैं। तो ये पूरा निकलने के बाद ही पता चलेगा कि एग्जैक्ट क्वांटिटी कितना है। बट इसमें से कुछ ड्रम्स है जिसमें कॉन्ट्राबैंड गुड्स है भी, और कुछ में दूसरा भी कुछ मटेरियल है। एग्जैक्टली क्वांटिटी अभी इस स्टेज पे तो नहीं पता लगेगी, बट इज ए ह्यूज क्वांटिटी। क्या क्या मिला इसमें फेंसिडिल है। फेंसिडिल इन द सेंस कंटेंट वही है, एस्कफ है, दूसरा भी जो कोडेन कंटेंट वाले ड्रग्स है। तो बेसिकली इट्स अ ड्रग। लगभग कितना मिला? नहीं, अभी क्वांटिटी तो नहीं बोल सकते, बट 70-80 ड्रम्स तो अभी दिख रहे हैं। और उसमें से कितना मटेरियल है कितना नहीं अभी नहीं बता सकती, क्योंकि काटने में बहुत हार्ड है। जितना काटा उसमें से एक दो छोड़ के सब में तो इसका है ही। तो दैट मीन्स क्वांटिटी तो बहुत सारा मिलेगा। तो अभी एग्जैक्टली बताना तो संभव नहीं है। किसका है कुछ पता चला? अभी ये सब सब्जेक्ट टू इन्वेस्टिगेशन है अभी।